वेलकम बैक। आपको अहम खबर देंगे। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी में कमी आई है। सिफारती ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने भारत को जो जवाब दिया उसकी गूंज पूरी दुनिया में सुनी गई। पुलवामा हमले से मुतालिक भारतीय डोजियर का मुआयना किया जा रहा है, ताहम इसकी हसासियत के बायस तफसीलात नहीं बताई जा सकती। मजीद जानते हैं नुमाइंदा अब तक इस्लामाबाद राशिदा सयाल से। राशिदा, क्या बताएंगी आप? जी बिल्कुल, सफारती ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी में बहुत हद तक कमी आई है। पाकिस्तान ने भारत को जो जवाब दिया उसकी गूंज पूरी दुनिया में सुनी गई और उम्मीद है कि अब भारत किसी मिस एडवेंचर की तरफ नहीं जाएगा। ताहम अगर भारत ने फिर इलेक्शन के तनाजुर में कोई हरकत की तो पाकिस्तान उसका भरपूर जवाब देगा। इसके अलावा सफारती ज़राए का कहना है कि भारत ने पुलवामा पर जो डोजियर पाकिस्तान को भेजा है उसका मुआयना किया जा रहा है, ताहम उसकी हसासियत के बायस तफसीलात से आगाह नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान और भारत के डीजी मिलिट्री ऑपरेशन के दरमियान राब्ते जारी हैं और ये तय पाया था कि दोनों मुल्कों के डीजी मिलिट्री ऑपरेशन हर मंगल को राब्ता करेंगे। गुज़श्ता मंगल को भी उनके दरमियान हॉटलाइन पर राब्ता हुआ था। इसके अलावा सफारती ज़राए का कहना है कि क्राइसिस मैनेजमेंट सेल जो है दफ्तर खारजा में जो कायम किया गया था वो अभी तक काम कर रहा है। करतारपुर मुलाकात के लिए एक बड़ा वफ्द पाकिस्तान की जानिब से अतारी जाएगा। इस वफ्द में वजारत दाखिला, वजारत खारजा, FIA, वजारत कानून, वजारत मजहबी अमूर और NIH के अफसरान शामिल होंगे। वफ्द की क़यादत डायरेक्टर जनरल साउथ एशिया डॉक्टर मोहम्मद फैसल करेंगे। इसके अलावा ये भी कहना है कि मशरकी दरिया भारत के पास जरूर है, ताहम भारत की जानिब से दरियाओं का पानी रोकने के हवाले से फिलहाल इतलात नहीं है। करतारपुर पर जो मुलाकात होगी उसका वक्त सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे के दरमियान होगा और 2 मीटिंग जो है वो पाकिस्तान और भारत के दरमियान होंगी, जिसमें एक टेक्निकल जो है तकनीकी सतह की मुलाकात भी होगी। जी, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए।